नमस्कार दोस्तों, आज हम रिपेयर करने वाले हैं एक ब्लूटूथ स्पीकर। और हमने इसकी जाली खोली इस प्रकार से। खोलना मुश्किल है, मगर इतना भी मुश्किल नहीं कि आप खोल ना पाए। इसको 4 पेच खोल के इसकी जाली को यहाँ से हटाना है। हटाने के बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। और ये हमने बैक साइड की जाली खोली। जाली भी पीछे ही जैसी थी वैसी आगे की भी है कि बैक साइड खुला है। ये बेस ट्यूब, उसमें बेस ट्यूब लगी पड़ी है। ये आगे छोटे छोटे 2 स्पीकर लगे पड़े हैं। ये बेस रेडिएटर है फ्रंट साइड का। और ये वॉल्यूम रॉकर। और ये हम खोलने जा रहे हैं इसको स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले हम ये फ्रंट के पेचों से शुरू करेंगे। फ्रंट के पेच जो ये हैं छोटे छोटे स्क्रू ड्राइवर से हम खोल सकते हैं आसानी से। और ये हम एक एक करके खोल के एक तरफ रखते जाएंगे जिससे कि बाद में इसे लगा सके। ये खोलना इतना मुश्किल नहीं है, बड़ी आसानी से स्क्रू ड्राइवर से छोटे वाले से खुल जाते हैं। हम इसे एक एक करके रिमूव करते जाएंगे इसमें से और एक तरफ रखते जाएंगे। और बहुत ध्यान से खोलना है जिससे कि उसके पर्दे पे ये पेचकस जो आप जिससे खोल रहे हैं ये लगे ना, नहीं तो हल्का सा टच होते ही कट जाता है, फट जाता है, फिर स्पीकर बेकार हो जाता है। अब इसमें सिर्फ 4 फ्रंट के एक स्पीकर में 4 एक तरफ, 2 साइड में दे रखे पेच। धीरे धीरे करके सारे खुलने के बाद अब बाहर थोड़ा सा हल्का सा पुश करना पड़ेगा। थोड़ी मेहनत लगेगी, आपको लगेगा जैसे कि अंदर से चिपका पड़ा है, मगर वो चिपका नहीं रहता, खाली फंसा रहता है। और वो आराम से रिमूव हो जाएगा और आपको इतनी दिक्कत नहीं होगी। और जब थोड़ा सा वो हिल जाए तो थोड़ा इधर से, थोड़ा लेफ़्ट, थोड़ा राइट से थोड़ा थोड़ा करके उसे हल्का हल्का पुश करें बाहर की तरफ, जिससे कि वो निकलना शुरू हो जाए। अभी भी उसे हम ऑन करके देख रहे हैं जिससे कि वो बंद है कि कनेक्शन कट तो नहीं गए, इसलिए चेक करना पड़ता है बार बार, जिससे कि वो सही तरीके से ठीक हो सके। अब देखिए हमने बाहर निकाल दिया, बट एक स्पीकर अब भी उसके अंदर चिपका रह गया। अब वो हमें देखना पड़ेगा किस वजह से रह गया। देखिए वो अंदर उसमें कुछ नहीं है, एक प्लेट है, 2 स्पीकर है और एक बैटरी है। और ये बहुत अच्छी तरीके से चिपका रखे हैं स्पीकर, जिससे कि इधर उधर वो हिले डुले ना। और ये आपको देख रहे हैं बैटरी इसकी जो पूरी तरीके से काम नहीं कर रही। ये यहाँ मेमोरी कार्ड लगाने, ये मेमोरी कार्ड हमने निकाल दिया। ये मेमोरी कार्ड आप ये 32 GB तक यूज़ कर सकते हैं। इसमें सॉन्ग वगैरह जो भी डाल के वो पूरा वर्क करता है। और ये हमें इसके अंदर की जो प्लेटें हैं वो देखिए पूरी एक तरीके से पूरा सब कुछ इसमें सिस्टम बना रखा है। मेमोरी कार्ड अलग, पेन ड्राइव अलग, और ये आपकी चार्जिंग का अलग, सारे पोर्ट इसमें बना रखे हैं। और ये अब भी पता नहीं लग रहा कि इस वजह से ये चलते चलते बंद क्यों हो गया। अब हम चेक करते हैं इसे कि ये चल क्यों नहीं रहा और किस वजह से बंद हुआ था। चलिए ओके।